इंकलाब जिंदाबाद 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 मजदूर किसान एकता जिंदाबाद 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 श्रम कानूनों में मजदूर विरोधी बदलाव बंद करो। आज पूरे हिंदुस्तान के अंदर मजदूर किसान एकता के रूप में 5 सितंबर को मनाया जाता है और 5 सितंबर 2018 को मध्य प्रदेश के मंदसौर में जो भाजपा के नेतृत्व वाली सरकार के अधीन वहां की पुलिस के द्वारा 6 किसानों की गोली मारकर जो हत्या हुई थी उनको श्रद्धांजलि देने के लिए और ये संकल्प करने के लिए कि हम किसानों की मांगों को पूरे हिंदुस्तान के पैमाने पर आगे लेकर जाएंगे। किसानों की जो मांगे हैं इस सरकार ने जो वादे किए थे कि हम स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट को लागू करेंगे, हम किसानों को दोगुना दाम देंगे, जो कि वादे ही सिर्फ वादे ही रह गए हैं, उन मांगों को आगे ले जाते हुए किसानों की मांगों को हल कराने की कोशिश करेंगे। CITU और अखिल भारतीय किसान सभा ने यह फैसला किया है कि 5 सितंबर को हम हर साल मजदूर किसान एकता के रूप में मनाएंगे। तो आज पूरे हिंदुस्तान में CITU और अखिल भारतीय किसान सभा खेत मजदूर यूनियन के नेतृत्व में पूरे हिंदुस्तान के पैमाने पर ये धरने प्रदर्शन हो रहे हैं और सरकार से ये मांग की जा रही है कि किसानों की मांगों को लागू करें। इन सॉलिडारिटी विद द वर्किंग क्लास द ऑल इंडिया किसान सभा हैज़ कॉल्ड फॉर ए प्रोटेस्ट एक्शन अक्रॉस द कंट्री अगेंस्ट द अटैक्स ऑन वर्कर्स राइट्स अगेंस्ट द डिसीजन ऑफ द गवर्नमेंट टू अनाउंस ए मिनिमम वेज ऑफ ओनली 178 रुपीज पर डे विच इज एक्चुअली ए स्टारवेशन लेवल काइंड ऑफ वेज। सो वी आर हैविंग प्रोटेस्ट अक्रॉस द country against these policies and also the labor codes which give the right to the corporate sector to hire and fire workers, all kinds of social security are remote and also working hours could be extended up to 14 hours a day at a time when in different parts of the world there are struggles demanding only 6 hours a day of work. So we are having these protests across the country. It is significant that the Kisan Sabha has come up with such a decision because today the struggles of the workers are not just struggles of the workers. It is also required that there is solidarity expressed by the peasantry, the agriculture workers. Similarly, the working class has come out openly in support, actively in support of the various protests that the Kisans and agriculture workers have had across the country over the last 5 years. There is need to strengthen this unity, the unity of the working class and the peasantry, that has to be strengthened and it is to be widespread campaign has to be taken exposing the policies of the ruling class, the neoliberal economic policies which are anti-worker, which are anti-farmer. And at the same time, we are also finding that this government, faced with continuous struggles, total failure in running the country, we have seen how the automobile industry, more than 10 lakh people have lost their jobs, the railways is being privatized, the economy is in doldrums. When this kind of a situation is there, we are finding that this government, which has followed a policy to promote corporate loot, is now also resorting to divisive tendencies, whether on communal lines, whether in the name of Article 370, whether in the name of NRC. Lakhs of people have been suddenly declared non-Indians, declared outsiders or foreigners in a state, in the state of Assam. This kind of divisive campaign is going on by the government. We need to be vigilant against their strategies and build a rock solid unity of the workers, peasants and all oppressed sections, a struggle front of all oppressed against the anti-people policies of this government. We will also take forward an alternative set of policies which would be posited against the pro-corporate policies of this government. And these kind of protests will be carried out across the country. All actions of the working class in the coming days, we as the organization of the All India, as an organization, All India Kisan Sabha,
as well as bringing together other friendly organizations, we would actively be part of the struggles of the workers. We are with the workers in their struggles. This protest here in Delhi is solidarity action while we are having protests in all districts of the country today. आज किसान सभा सीआईटीयू और खेत मजदूर यूनियन की तरफ से पूरे मुल्क के अंदर 5 सितंबर को मोदी सरकार के श्रम कानूनों में बदलाव, ज़मीन के कानूनों में बदलाव के खिलाफ जो आंदोलन हो रहा है उसको अखिल भारतीय जनवादी महिला समिति पूरा समर्थन करती है, क्योंकि किसानों में मजदूरों में जो औरतें हैं उन औरतों के सवाल एडवा भी उठाती है और उनके सवाल आज बहुत ही कठिन हो गए हैं। अब श्रम कानूनों में बदलाव करने की वजह से ठेकेदारी बढ़ रही है, श्रम देने का जो घंटे है वो भी बढ़ रहे हैं, मजदूरी कम हो रही है, तो औरतों का जो श्रम है वो घर के अंदर और बाहर दोनों जगह पे बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, उनकी मुसीबत बढ़ गई है और उनको कोई सुरक्षा नहीं है। वहाँ पर आप ग्रामीण इलाकों में रोज़गार गारंटी का काम नहीं मिल रहा है और सूखा पड़ा है 50% से ज़्यादा इलाकों में, इसलिए औरतों को बाहर आना पड़ रहा है काम ढूंढने के लिए। बहुत ही असुरक्षित वातावरण में, माहौल में आज औरतें रह रही हैं और इस असुरक्षित माहौल में उनके ऊपर लैंगिक शोषण बढ़ रहा है, उनके श्रम की चोरी हो रही है, रोज़गार गारंटी के मजदूरों को उनका वेतन नहीं मिल रहा है। इस तरह का माहौल पूरे मुल्क में है। मोदी सरकार को 80% ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की कुछ नहीं पड़ी, वो अपना राजकारण धर्म और जात के नाम पर पूरे देश को बांटना और अपने जो साथी है अंबानी अदानी उनको इस देश को बेच डालना, बस यही उनको इन करना है। और इसके खिलाफ पूरे मुल्क की जनता संविधान बचाने के लिए, धर्मनिरपेक्ष बचाने के लिए और जनवादी हकों को बचाने के लिए आगे आ रही है। जनवादी महिला समिति इस आंदोलन का पूरा समर्थन करती है। संगठित क्षेत्र पे आना ही था, जो आज हम देख रहे हैं संगठित क्षेत्र के अंदर, चाहे ऑटोमोबाइल सेक्टर हो, चाहे निर्माण क्षेत्र हो, चाहे दूसरे अन्य क्षेत्र हो, सभी क्षेत्रों के अंदर ये जो नोटबंदी और जीएसटी की नीति लागू की गई उसी का असर है कि आज जो है वो सारे के सारे उद्योग जो है मंदी के कगार पे पहुंच चुके हैं। मजदूर आंदोलन के नेताओं को भी जिस तरह से 5 सितंबर से आज तक बंद किया हुआ है अपने आप में देश में 1975 की इमरजेंसी को याद दिलाता है। इमरजेंसी में जो हुआ वो कश्मीर में हो रहा है। एनआरसी में पहले सरकार ने कहा कि 40 लाख असम में विदेशी नागरिक हैं, अभी एनआरसी की दूसरी लिस्ट आई तो उसमें 19 लाख, यानी 21 लाख देशी हो गए। तो ये जो विवाद पैदा करके पूरे देश के अंदर ऐसा माहौल बनाने की कोशिश की जा रही है ताकि मजदूरों के, किसानों के, जनता के असली मुद्दों से ध्यान हटाया जा सके। सीआईटीयू दिल्ली राज्य कमेटी ने ये फैसला किया है कि दिल्ली के अंदर हम मजदूरों से लगातार संपर्क करेंगे, इस आंदोलन को आगे बढ़ाएंगे और पूरे देश के पैमाने पर मजदूर किसान एकता को मजबूत करते हुए अपने आंदोलन को आगे बढ़ाएंगे। ये मुद्दा तो सिर्फ किसान और मजदूर का ही नहीं है, पूरे जनता का मुद्दा है, जनता की जनवादी अधिकारों का ही मुद्दा है। जो लेबर लॉ में जो चेंजेस हो रहे हैं वो तो जनवाद पे हमला है और जो मेहनतकश जनता के मेहनत को पूरा खुला लूटने की जो पूरा पूंजी को इजाज़त देने वाले जो कोशिश है उसके खिलाफ में मजदूर और किसानों को एक साथ में मिलके सड़क में आना चाहिए। तो किसान सभा के साथ में सीआईटीयू भी मिलके आज के दिन में हर जगह में प्रदर्शन कर रहे हैं। 30 सितंबर को पार्लियामेंट स्ट्रीट में जो पूरे भारत के लेवल पे सारे सेंट्रल ट्रेड यूनियन मिलके एक कन्वेंशन करेंगे और बेरोजगारी तो पहले भी सबसे ज़्यादा था तो उसमें नौजवान भी उसमें पीड़ित है, तो ये सब मुद्दों को लेके हड़ताल भी होंगे और जनता को बड़ी बड़ी संख्या में लामबंद करेंगे। ये किसानों का ही पूरा समर्थन पिछले हड़ताल को भी रहा था, नौजवानों का भी रहेगा, महिलाओं के रहेगा और पूरे जनवादी हम अधिकारों पे हमले हैं तो सारे जनता का समर्थन भी उसमें होगा। ये आने वाले दिनों में मोदी सरकार को हम सड़क में देखेंगे और ये नीति उसको वापस लेना ही पड़ेगा। इस देश का संविधान, इस देश के श्रमिक वर्गों का अधिकार, इस देश का जनवाद, धर्मनिरपेक्षता बचाने के लिए
किसान सभा, सीआईटीयू और खेत मजदूर यूनियन पूरे मुल्क में आज जो आंदोलन कर रही है उसका जनवादी की तरफ से, जनवादी महिला समिति की तरफ से पूरा समर्थन कहते हुए कंधे से कंधा मिलाकर हम सब लोग लड़ेंगे और इस मुल्क की सुरक्षा के लिए आगे बढ़ेंगे। Thank you.